हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारी चैनल पर। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतने दिन से चैनल पे काम क्यों नहीं कर रही हूँ, लाइव क्यों नहीं आ रही हूँ। मेरे फॉलोअर्स वेट कर रहे होंगे कि लाइव आए। तो मैं आप लोगों को यही मैसेज दे रही हूँ कि लाइव ना आने का एक रीज़न है, क्योंकि मेरी तबीयत 2-3 दिन से ज़्यादा ही ख़राब चल रही है। तो इसलिए मैं लाइव भी नहीं कर पा रही हूँ, ज़्यादा कुछ अपलोड भी नहीं कर पा रही हूँ। वीडियो वगैरह वीडियो बनी हुई है, वो भी मैं अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। मतलब इतनी हिम्मत भी नहीं है मेरे में। तो बहुत तेज़ बुखार हो रहा है और मैं देखो अभी भी रज़ाई लेके बैठी हूँ। ये रज़ाई छूट नहीं रही, स्वेटर पहनी है मैंने और ब्लैंकेट में ओढ़ के बैठी हूँ। तो इतनी ठंड लग रही है, बार बार 6-6 घंटे में मैं मेडिसिन ले रही हूँ, फिर भी कुछ फ़र्क नहीं हो रहा है। एक बार बुखार डाउन जाता है, फिर दोबारा से आ जाता है। तो अब ये मौसम चेंज हो रहा है तो वायरल हो रहा है, तो आप लोग भी अपना ध्यान रखो, ठीक है। ये किसी को भी हो सकता है फीवर, मौसम चेंज होते हैं, बच्चों को भी हो सकता है, बड़ों को भी हो सकता है। तो आप लोग ध्यान रखो अपना। और जल्दी मैं ठीक होके फिर आप लोगों के लिए वीडियो बनाऊंगी। और सबसे बड़ी बात तो ये होती है कि हम लाइव में इंजॉय करते हैं, इसके कारण मैं लाइव नहीं कर पा रही हूँ। उसके लिए मैं सॉरी बोल रही हूँ आप लोगों से। मैं जल्दी ठीक होके और जल्दी ही लाइव आने की कोशिश करूँगी। मुझे भी ऐसा लग रहा है, मैं मिस कर रही हूँ आप लोगों को, कि आप लोगों से बात करके मुझे बहुत अच्छा लगता है। ऐसे हंसी मजाक करते रहते हैं। तो जल्दी ठीक हो जाऊँ, बस यही दुआ करो। अगर हॉस्पिटल पहुँच गई, मेडिसिन तो मैंने ले ली है, पर हॉस्पिटल एडमिट कर लिया तो फिर वही है, 8-10 दिन लग जाते हैं। वो जल्दी से फिर छुट्टी नहीं देंगे, आप अच्छे से रिकवरी नहीं कर पाओगी। तो मैंने एमआई रूम से अपनी मेडिसिन ले ली है, तो वही चल रही है। अभी साथ में कफ भी हो रखा है और आंखों में पानी आ रहा है, ऐसे बोलने की भी हिम्मत नहीं होती। फिर मैंने यही सोचा कि मैं एक वीडियो बना के मेरे जितने भी फॉलोअर्स हैं मैं उनको जानकारी दूं कि मैं किस वजह से लाइव नहीं कर रही हूँ, मैं मेरे चैनल पे काम क्यों नहीं कर रही हूँ। तो बस यही बताना था। आप लोग सब दुआ करो जल्दी से मैं लाइव आऊँ, और आप लोग ऐसे ही हंसी मजाक करो, हम सारे मस्ती करेंगे, ठीक है। धन्यवाद।